हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है नमन और आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि पुरानी ग्लू गन को कैसे सही किया जा सकता है। तो स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हमारी पुरानी इसका ये चाहिए और इसकी पूरी बॉडी चाहिए और इसका स्विच चाहिए विद स्प्रिंग। तो इनको साइड में करते हैं और ये जो है इसमें यहाँ पे जल चुका है, तो हम लेंगे ये कॉपर लेंगे और कॉपर को इस पर रोल करेंगे। इस पे स्टार्ट करना है, यहाँ से स्टार्ट करना है। इस पे कॉपर वायर बहुत सारा लपेट देना है। फ्रेंड, मैंने इस पे अब लपेट लिया है, आप देख सकते हैं चारों तरफ। अब मैं ये दो तार हैं, इनसे एक वायर जोड़ूंगा। अब इसके स्क्रू लगाने हैं। आप देख सकते हैं बिल्कुल सही काम कर रही है। टाइम आ गया इसको चेक करने का। तो ये जो दो वायर हैं इसको अपनी बैटरी में लगाना है, 12 वोल्ट की लगा दिया है और ये थोड़ी थोड़ी गर्म होने लग गई है। तो अब देखते हैं निकलती है ये आगे से। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये काम कर रही है बिल्कुल।
सो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये इससे चिपक गई है। So friends, thank you for watching my video and subscribe my YouTube channel Homemade Production by Naman Joshi.